हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड, इस वीडियो में आपको बताएंगे टाटा हिटाची स्विंग मोटर फिटिंग के बारे में। M5X130 CHB स्विंग मोटर है। चलिए सबसे पहले सील किट ओपन करेंगे और आई सील निकालेंगे और आई सील का नंबर स्क्रीन पे दे दिए हैं, देख सकते हैं आई सील का जो साइज है। फ्रेंड, आई सील बिठाते समय जो इसमें लोहे की पतरा लगा हुआ है एक तरफ, यानी जिधर लेप है उसको ऊपर की तरफ रखेंगे। इसको पहले हाथ से प्रेस करेंगे, उसके बाद हल्की चोट मार के इसको बिठा देंगे। इस तरह से सील बिठाते समय खराब नहीं होनी चाहिए, सील टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए, नहीं आल लीक हो जाएगी। उसके बाद बेरिंग लगाएंगे। बेरिंग का नंबर देख सकते हैं, लास्ट का डिजिट C3 या E है, जो दोनों बेरिंग लग जाती है। और इसमें जो ये जाली का ये टेपर हिस्सा देख रहे हैं, इसको नीचे रखेंगे। इस तरह से टेपर वाला भाग नीचे रखेंगे। उसके बाद बेरिंग को भी हल्के हल्के चोट मार के बैठा देंगे, ज़्यादा टाइट नहीं होती है। फिर बेरिंग का कोन बिठाएंगे शाफ्ट में, कोन है, इस तरह से हल्के हल्के दोनों तरफ चोट मार के बैठा लेनी है। फिर ग्रीस लगा लेनी है और आईसील में भी ग्रीस लगा के शाफ्ट को इस तरह से बिठा देनी है, पहले फिटिंग कर लेनी है। उसके बाद प्रेशर प्लेट लगाएंगे। प्रेशर प्लेट है, प्रेशर प्लेट का जो टेपर कट दिया हुआ है इसको नीचे की तरफ रखनी है। ये कट वाला हिस्सा नीचे की तरफ रहेगी। इस तरह से। उसके बाद ये रिटेनर प्लेट है। रिटेनर प्लेट दोनों का आपस में इस तरह से जो कट और पत्ती दिया हुआ है इस तरह से मिला लेनी है अच्छे से। उसके बाद पिस्टन फिट करेंगे एक एक। फ्रंट पिस्टन खराब है या अच्छा है, इसको चेक करने के लिए जो इसमें पीतल का वाल लगी हुई है, और पिस्टन पकड़ के दोनों तरफ आप खींचे या दबाएं। इसमें प्ले नहीं होना चाहिए, अगर प्ले हो गई तो समझ लीजिए खराब है। बल्कि हमारा खराब नहीं है, इसलिए हम इसका वीडियो नहीं बनाए, नहीं दिखा पाए, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ चेक करने का तरीका। इसको ऊपर नीचे दबाएं और खींचें। अगर इसमें प्ले आ रही, अगर चाल आ रही तो समझ लीजिए खराब है, इसको चेंज कर दें। चलिए पिस्टन को रूटर में बिठा लेते हैं। इस तरह से पिस्टन रूटर में बिठाने के बाद चारों तरफ इस तरह से घुमाएं। एक कहीं भी फंसना भी नहीं चाहिए, एकदम फ्री रहना चाहिए इस तरह से। और रोटर को इस तरह से बिठाने के लिए आसान तरीका, हमने प्लास्टिक का डोरी का उपयोग किया। इस तरह से आप लंबी ओरिंग का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस तरह से घुमा लें, इससे पिस्टन बाहर नहीं निकलेगी। इस तरह से बहुत इजी ही बैठ जाती है। आप वीडियो में देख सकते हैं कितना इजी बैठ गई। इसके बाद डोरी को बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद ब्रेक पिस्टन के ओरिंग लगाएंगे। 2 ओरिंग लगती है इस बॉडी में। ओरिंग में ग्रीस लगा लेनी है फ्रेंड। उसके बाद दूसरी वाली भी ओरिंग लगा लेंगे ग्रीस लगाने के बाद। इस तरह से वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, आप बने रहे। उसके बाद ब्रेक प्लेटें लगाएंगे। इसमें 4 काउंटर प्लेट आते हैं और 3 फ्रिक्शन प्लेट आती है। तो सबसे पहले काउंटर प्लेट लगानी है।
इस पे ऑयल लगा लेंगे। ये फर्स्ट में काउंटर प्लेट, उसके बाद फ्रिक्शन प्लेट लगानी है इस तरह से। फिर काउंटर प्लेट लगानी है, यानी एक काउंटर एक फ्रिक्शन, एक काउंटर एक फ्रिक्शन, इस तरह से लगानी है। लास्ट में भी काउंटर ही रहेगा इस तरह से। उसके बाद ये छोटा सा इसमें स्पूल है, इसमें ओरिंग लगा लेंगे। जो ब्रेक पाइप लगती है जहाँ पे, उसी में रहेगी। इसमें छोटे से स्प्रिंग और बॉल रहते, पहले बॉल डालेंगे, उसके बाद स्प्रिंग इसमें लगा के इस तरह से फिट कर लेनी है। पिस्टन में भी ग्रीस लगा लेंगे, ये ब्रेक पिस्टन है। ब्रेक पिस्टन बैठा लेंगे पहले, इस तरह से। उसके बाद स्प्रिंग लगा लेंगे। स्प्रिंग लग चुकी है। एक कट वाला हिस्सा इधर रखेंगे पिस्टन का सामने सामने। उसके बाद हेड में भी ओरिंग लगाएंगे ग्रीस लगाने के बाद। इस तरह से ओरिंग लगा लेनी है, क्योंकि यहाँ से आल लीकेज हो जाती है बाहर की तरफ। ये वाल प्लेट है, वाल प्लेट में ग्रीस लगा लेनी है और हेड में चिपका देनी है, ताकि वाल प्लेट गिरे ना। इसमें 2 डॉबल दिया रहता है हेड में, और वाल प्लेट में एक कट दिया है डॉबल की जगह बैठने के लिए, देख सकते हैं। आपको इस तरह से बैठानी है। ये वाला हिस्सा नीचे रहेगी इस तरह से। दोनों डॉबल में मैच करके इस तरह से बैठा देनी है ग्रीस लगा के, ताकि वाल प्लेट गिरे नहीं। फिर हेड को आराम से इस तरह से बिठा देनी है। चौदह नंबर एलन की बोल्ट लगा देनी है, इसमें टाइट कर देनी है। इसको सामने सामने ही बोल्ट टाइट करें, ताकि ये हेड बराबर में ही बैठे। इस तरह से ये बाहर में थोड़ी थोड़ी टाइट कर लेंगे, बाकी फुल टाइट ऊपर में करेंगे स्विंग मोटर फिट होने के बाद। उसके बाद ये शाफ्ट का लॉक लगाएंगे।
इधर से लॉक लगा लेनी है। ये कंप्लीट हो चुकी है। अब चलते हैं। ये गेज पाइप है, इसको ऑयल गेज ट्यूब भी बोलते हैं। इस तरह से 12-13 का रिंग पाना लेके आप खोल सकते हैं, या 12-13 का पट्टी पाना से भी खोल सकते हैं। ऊपर में दिया हुआ है पट्टी पाना लगाने के लिए, हम आपको दिखा दे रहे हैं। ये ऊपर में देख सकते हैं, इस जगह पे ये 13 नंबर का पट्टी पाना से भी खोल सकते हैं। उसके बाद सन गियर निकालेंगे और प्लेंटरी भी गियर निकाल के इसको क्लीन कर लेंगे, साफ कर लेंगे अच्छे से। जो इसमें काला काला ऑयल लगा हुआ है, ताकि नया ऑयल डालें तो खराब ना हो, नहीं तो नया ऑयल भी काला हो जाएगा। इस तरह से दोनों सन गियर निकालेंगे, दोनों प्लेंटरी गियर का। नीचे वाला प्लेंटरी गियर निकलेगा नहीं, इस तरह से ऊपर से साफ कर लेनी है, देख सकते हैं। उसके बाद सन गियर फिर से बैठा देनी है। हमने क्लीन कर लिया है। उसके बाद प्लेंटरी गियर असेंबली इसमें फिट कर लेंगे। इसके बाद सन गियर लगाएंगे। ये ऑयल गेज खोलना ज़रूरी था, ऑयल गेज पाइप, नहीं तो स्विंग मोटर बैठेगी नहीं, क्योंकि शाफ्ट का जो टीथ है वो मैच नहीं खाएगी। इस तरह से नाबॉन लगा लेनी है, देख सकते हैं। ऑयल गेज का पाइप जरूर खोलें इसको बैठाने के पहले फ्रेंड। इस तरह से हमने बैठा लिया है। अब इसके बोल्ट लगाएंगे, 10 नंबर एलन के बोल्ट। बोल्ट लगाने के बाद इसको टाइट कर लेंगे। हमने एलन की गोटी लिया है 10 का, देख सकते हैं टाइट हो गया है। उसके बाद ऑयल गेज का जो पाइप है इसमें टेप लगा लेनी है, हल्की से एनावन लगा लेंगे। स्विंग मोटर फिट करने के पहले ही इसको खोलना पड़ता, नहीं तो स्विंग मोटर फिट नहीं हो पाएगी। आप इस बात का जरूर ध्यान दें। आप निकाल तो सकते हैं, खोल तो सकते हैं, लेकिन फिट नहीं कर पाएंगे बिना पाइप खोले। ये ऑयल गेज का ट्यूब खोलना ही पड़ेगा। इसको ऑयल गेज ट्यूब भी बोल सकते हैं, ऑयल गेज पाइप भी बोल सकते हैं। उसके बाद फुल टाइट कर लेंगे हेड के, चारों बोल्ट फुल टाइट कर लेंगे। आप चाहे हैमर से टाइट करें या पाइप लगा के खींच के टाइट कर सकते हैं। हमने एलेंकी का प्रयोग किया है। उसके बाद एक ब्रेक पाइप लगा लेंगे 19 नंबर के। ओरिंग जरूर लगा लेनी है फ्रेंड पाइपों में। ये जो वाल दिया है वाल बंद कर लेंगे, ड्रेन वाल को बंद कर लेनी है। उसके बाद ये ब्रीदर कैप खोल लेंगे, इस तरह से ब्रीदर। उसके बाद गियर ऑयल डालेंगे 80W90। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें फ्रेंड। लेवल देख सकते हैं, ये लेवल है ऑयल लेवल। इस तरह से कंप्लीट हो चुकी है फ्रेंड। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।